हमने इसकी बैक साइड में एग्जॉस्ट फैन दिया है। हमने फ्रंट साइड में स्लाइडिंग डोर के साथ 3 सर्वर फैन दिए हैं। पावर सप्लाई और मदरबोर्ड के लिए नीचे बेस दिया हुआ है। इसमें ग्राफिक कार्ड के लिए 2 रो दे रखी है, जिसमें आप 6 से 8 जीपीयू लगा सकते हैं। आपको ऐसी रिग बनाने के लिए या और जानकारी के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं। नंबर आपको स्क्रीन पे और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।